नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल में अर्नव मोबाइल शॉपी। अभी हम आपको बताने वाले हैं कि मोबाइल का चार्जिंग सॉकेट कैसे बिठाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने ये चार्जिंग सॉकेट निकाला है बाहर। अभी मैं इसको अच्छी तरीके से साफ़ करके उसको बिठाने वाला हूँ। इसको पहले ऐसे दाग देने पड़ेंगे। लिक्विड हीटर लिक्विड कौन सा हीट ये मैंने अभी इसको हीटर लिक्विड लगाया है और मैं इसको अच्छी तरह से हीट करने वाला हूँ। ये देखिए, ये मशीन रहती है ऐसी। ये देखिए दोस्तों, हमने मोबाइल को स्विच ऑन कर दिया और ये चार्जिंग भी हो रही है। मतलब सक्सेसफुली रिपेयर हो चुका है चार्जिंग सॉकेट। ये देखिए, बहुत आसानी से हम इसको ठीक कर दिए हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना। धन्यवाद दोस्तों, और वीडियो के क्वालिटी के लिए माफ़ करना। अभी जल्दी हम बहुत अच्छी क्वालिटी की वीडियोस बनाने शुरू कर देंगे। ये हमारा पहला वीडियो है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, शेयर करो। थैंक यू।